हेलो दोस्तों, इस जार का प्रॉब्लम ये है कि मसाला नहीं बारीक कर रहा है। तो दोस्तों इसलिए हम इसको खोल के चेक करते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों प्लस की मदद से इसका ऊपर का नट पकड़ कर नीचे से हम कपलर घुमा देंगे, खोल देंगे तो ऊपर कपलर निकल जाएगा और ऊपर से ही ब्लेड और सॉफ्ट निकल जाएगा। तो दोस्तों वाइसर हम निकाल लेते हैं, ऊपर का नट निकाल कर ब्लेड को अलग कर देते हैं। तो दोस्तों ब्लेड तो इसका सही है, फिर भी मसाला बारीक नहीं हो रहा है। ये सॉफ्ट हमारा ख़राब है, घिस गए हैं। ये देखो नया सॉफ्ट हम इसके अंदर लगा देंगे और नए शाफ्ट के ऊपर जो है ये ब्लेड लगा देंगे और ऊपर से इसका नट बिठाकर इसको कस देंगे, जाम कर देंगे। और दोनों दोस्तों इसको वाइसर लगाकर हमें जो है जार के बुश के अंदर ही शाफ्टों को और इस ब्लेड को लगा देंगे और नीचे से वाइसर लगाकर इसका कपलर बिठा देंगे। दोस्तों इस तरीके से हमारा इसको कस देंगे तो ये हमारा जार ठीक हो जाएगा, दुरुस्त हो गया। देखो दोस्तों।